दोस्तों अगर आप एक इंस्टाग्राम यूजर्स हो और रील्स पर भी शॉर्ट वीडियो बना करके अपलोड करते हो तो ये वीडियो आप ही के लिए। इस वीडियो के अंदर मैं आपसे बात करने वाला हूँ। काफ़ी पर्सन के डीएम्स एंड कमेंट्स मुझे देखने को मिल रहे हैं जो कि कह रहे हैं कि भाई जैसे ही हम रील्स पर वीडियो बनाते हैं, जिस भी साउंड पर हम वीडियो बनाते हैं तो वहाँ पर वो जो साउंड है उसके जो है डबल साउंड हो जाते हैं। यहाँ पर रील्स के अंदर डबल साउंड की प्रॉब्लम आ रही है। काफ़ी लोगों को आ रही है जिनके डीएम्स एंड कमेंट्स मुझे देखने को मिल रहे हैं। वो कह रहे हैं कि भाई हम जैसे रील्स बनाते हैं तो हमारी रील्स वीडियो पर डबल साउंड हो जाते हैं। ये प्रॉब्लम हमें क्यों आ रही है, इसको कैसे फिक्स करना है, प्लीज़ आप हमें बताएं। तो आज की इस वीडियो को देखने के बाद में आप इस प्रॉब्लम को 30 सेकंड के अंदर सॉल्व कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, ये आप जो है ना एक ऑप्शन को नहीं जानते हैं, एक फीचर्स आया था रील्स के अंदर, उसी से ये चीज़ हो रही है। उसमें तुमको थोड़ा सा एडजस्ट करना होगा। एडजस्टमेंट का एक ऑप्शन है वहाँ पर, उसको एडजस्ट करना होगा। उसी से ही आपकी जो ये डबल साउंड वाली प्रॉब्लम है वो सोल्व हो जाएगी। अब वो किस तरीके से करना है काफ़ी लोगों को ये नहीं पता है, तो टेंशन वाली बात नहीं है, तुम्हारा भाई है। मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आपको इस प्रॉब्लम को सोल्व करना है और वो जो एडजस्ट वाला ऑप्शन है उसको किस तरीके से एडजस्ट करना है। तो वीडियो को बिना स्किप किए आपको एंड तक देखना है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अपने भाई का नाम जान लीजिए। मेरा नाम है शाहिद और आप देख रहे हैं IG हेल्प यूट्यूब चैनल। चैनल पर नए हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर प्रेस कर लो ताकि आने वाली मेरी वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। रील्स वीडियो की डबल साउंड वाली प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले इंस्टाग्राम को ओपन करना है और यहाँ रील्स वाले ऑप्शन में जैसे आप आते हो और किसी भी साउंड पर वीडियो बनाते हो, तो जैसे कि हमारे सामने ये वीडियो आ रही है, जिस भी साउंड पर हम वीडियो बनाना चाहते हैं हम उसके नीचे साउंड पर क्लिक करते हैं। जैसे कि नीचे में साउंड आ रहा है और इसी पर हम क्लिक करते हैं। अब यहाँ से यूज़ ऑडियो करके हम इस साउंड पर वीडियो को क्रिएट करते हैं, बनाते हैं। तो कुछ इस तरीके से जैसे कि हम यूज़ साउंड ऑडियो पर क्लिक करते हैं, यहाँ पर इस पर क्लिक करने के बाद में ऐसा इंटरफेस आ जाता है। अब यहाँ पर हमारा फ्रंट कैमरा या बैक कैमरा जिससे भी हम बनाना चाहते हैं उसको हम यहाँ से जो है कर लेते हैं। जैसे कि मैंने बैक कैमरा ओपन किया हुआ है। अब यहाँ बीच वाला जो ऑप्शन है इस पर हम क्लिक करते हैं। वीडियो बनना यहाँ पर हमारा स्टार्ट हो गया है, वीडियो बन चुकी है। उसके बाद में हम यहाँ नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं। इसी तरीके से आप करते हो। अब ये वीडियो बन चुकी है यहाँ पर। अब यहाँ आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, ऊपर में MP3 का एरो का निशान बता रहा है, इस पर क्लिक करना है और यहाँ आपको कॉर्नर पर एक ऑप्शन दिखाई देगा कंट्रोल्स का। तो कंट्रोल्स पर आपको क्लिक करना है, एरो का निशान बता रहा है। यहाँ जब आप इस वाले ऑप्शन पर आ जाएंगे तो यहाँ आपको दो ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। ये तो इसमें फर्स्ट वाला जो है कैमरा ऑडियो, यही वो ऑप्शन है जहाँ से आपकी जो डबल साउंड की जो प्रॉब्लम है वो सोल्व होगी। आपको अगर ये नीचे होगा इस तरीके से तो इसको ऊपर करना है और अगर ऊपर होगा तो नीचे करना है। तो इस तरीके से देख सकते हो आप, ऊपर नीचे इसको यहाँ से एडजस्ट करेंगे। जहाँ आपको लगे कि हमारी डबल साउंड की प्रॉब्लम अब सही हो गई है तो इसको वहीं पर छोड़ देंगे। या तो आपको इसको पूरा ऊपर करना पड़ेगा या फिर पूरा नीचे करना पड़ेगा। यही जो है वो ऑप्शन है, यही वो नया फीचर्स जो आया था। इसके बारे में काफ़ी लोगों को नहीं पता है, इसी वजह से उनको डबल साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो यहाँ से इसको एडजस्ट कर लीजिएगा और उसके बाद में आपकी जो रील्स के अंदर जो किसी भी साउंड पर जब वीडियो बनाते हो तो वहाँ डबल साउंड की प्रॉब्लम आती है, तो वहाँ से ये प्रॉब्लम आपकी सोल्व हो जाएगी। आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगेगी। आपको पसंद आई तो इसको लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।